में आया था फ्लिपकार्ट से। सो आ गया है पार्सल। तो ये है, तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा अभी अनबॉक्सिंग करके। ओके गाइस, इससे तो हमको देखा था गाइस, कैसा है फिगर देखिए तो गाइस मुझे कैसे दिख रहा है। हाँ गाइस, टी शर्ट है ये, मैंने अभी ऑनलाइन किया है। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना। सो ऐसे टी शर्ट आप लोगों को पसंद आया तो मैं डिस्क्रिप्शन में ये टी शर्ट का मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगा। सो आप लोग जाके फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन कर लेना, मात्र 202 रुपये में मिलेगा। सो आज का शॉर्ट्स आप लोग को अच्छा लग रहा है तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। बाय बाय।